when I went to file the complaint, a mob was waiting for me. A mob was waiting for my blood. It was telling us, "Oh, chhod dijiye, hum zinda isko jala denge, kaat denge, isko khatam kar denge." Bas. It was happening in police places. It was happening inside the police station, in front of my teachers, who formed a human chain to protect me. In front of police officers, open threats were given to me. And while going into the police station, I was threatened by Saurabh Sharma ki bahar akele mein milo, tumko khatam kar dunga. Yesterday, for being sick, I slept early. Student came to my room around 2:33. He told Pawan Meena is being attacked by sticks. He asked me immediately to come to his help. I immediately reached there. I see already people were present to save him, but a mob was present, trying to attack anyone who was with Pawan Meena. They start chasing people. In this process, Abhinay was targeted, cornered in Jhelum, hit with chappals, kicked, punched. To save himself, he runs for safety. The mob chases him in Jhelum lawn, the very lawn where our democratic spirit is kept alive through the presidential debate and through elections. He's almost lynched. We push the mob away. We take Abhinay to the ambulance and we send him to the hospital. In meanwhile, we continuously keep receiving threats saying that beech mein mat aana, tumko bhi maar denge, tumko bhi kaat denge. After Abhinay is attacked, another student is targeted. Somehow we try to save him. Usko PCR gaadi mein bithate hain. और वो भीड़ मुझे टारगेट करता है, बोलता है तुमको भी मार देंगे. उतने में स्टूडेंट्स मुझे PCR के गाड़ी में बिठाते हैं. मैं बोल रहा हूँ PCR आप पुलिस स्टेशन ले जाइए, भीड़ वो ऊपर से जा रहा है, हम पुलिस से शिकायत करना चाहते हैं. तो भीड़ जो है गाड़ी को रोकता है, एक ABVP के स्टूडेंट को ज़बरदस्ती बिठाता है और कुछ दूर जाने के बाद सौरभ शर्मा उस गाड़ी को रोकता है और दोबारा गाड़ी जो स्टूडेंट अंदर था वो दरवाज़ा खोलता है और जो बाहर भीड़ थी मेरे ऊपर हमला करता है. सोचिए PCR के अंदर हुआ, किसी तरीके से दरवाज़ा बंद करके वहाँ से PCR पुलिस स्टेशन जाता है और पुलिस स्टेशन में जो चीज़ मैंने देखा, एक भीड़ मौजूद थी वेटिंग फॉर माई ब्लड. डर के कारण मैं फिर वापस आ जाता हूँ और अपने दोस्तों के साथ वापस जाता हूँ 6:30-7 बजे के आसपास और कंप्लेन दर्ज करने के लिए प्रक्रिया में रहता हूँ. तो एक भीड़ लगातार मुझे घूरता है, मेरे ऊपर उंगली दिखाता है, बोलता है कि फ़ोटो खींचता है, कई तरीके के चीज़ करता है. उतने में मैं अपने टीचर्स को बुलाता हूँ, वो मेरे सामने ह्यूमन चेन बना के पुलिस स्टेशन के अंदर खड़े रहते हैं. वो भीड़ अंदर आता है, उनके सामने मुझे गाली गलौज करते हुए बोलता है कि इसको छोड़ दो, जिंदा जला देंगे, जिंदा काट देंगे, मार देंगे. मेरे टीचर डर जाते हैं, उनको भी मारने का धमकी दिया जाता है. तुरंत मुझे जॉइंट कमिश्नर से मिलवाने ले जाते हैं और मैं जॉइंट कमिश्नर को अपनी पूरी बात रखता हूं और वो मुझे अश्योर करते हैं कि इस पर एक्शन होगा और हम उम्मीद करते हैं कि वो मेरे सिक्योरिटी के लिए भी और इस कैंपस में हर छात्र के सिक्योरिटी के लिए वो एक्शन ले. वी सॉ ड्यूरिंग डे फॉर यस्टरडे फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ JNU एन इलेक्शन काउंटिंग वॉज स्टॉप्ड because a bunch of lumbens who belong to ABVP destroyed the glass of SIS and entered the building, and they did not leave until 12 hours. They left only because students were mobilized in large numbers. And also you saw the election results. There was a massive political mandate which for the left, and victory which the left in itself has never seen in this campus. Today night around 12 p.m. around that time, see, because of these frustrations, anger, everything, in JLM hostel, a group of ABVP thugs, they went inside and they mercilessly targeted left-wing activists and other students. The video of that is already been circulated. You could see the students had to go inside the guards room and they had to be inside the guard, they had to be protected by the guards. And when there were students taking the video of those incidents, they were beaten up by these ABVP lumpens. And as a result, a lot of us mobilized and had to mobilize ourselves at around 3 a.m. to 5 a.m. We had to go around the campus and we were giving slogans. Well, what do you see? Due to all this, we see that ABVP goons, instead of trying to resist, at least
calmed down a bit, you know, seeing that a massive number of students been mobilized against the violence. We see that they're like 20 or 30 of them, you know, are standing outside my Mandavi hostels with iron rods and sticks, you know, threatening us and, you know, calling us names and all. You know, the students are given a mandate against ABVP, conscious mandate. But if they're going to, like, you know, instigate some violence, this situation may go out of control. So we are appealing to everyone, including ABVP, that let there be peace in this camp. But this is not something which has happened ever in the history of JNU. They don't want this university to, you know, run like it used to. Even last year, you know, to directly influence all this, they are even appointing faculty members who belong to their organization. Now, it's fine if you want to appoint faculty members belong to your organization, but there should be some merit. You are randomly picking up and choosing, you know, people who were previously ABVP lumbens, people who don't have PhD degrees as faculty members in this campus. There is an extent, there is no reservation, nothing happening in this campus. You know, there people, unfortunately, these issues have been not talked about outside. This portrayal of ABVP that this is an anti-national campus, it's been successfully has been going on for some years. So this and now it has reached to a limit. We saw February 9 May and defamatory campaign against JNU. Last year 2007 May we saw that there was institutional attack against JNU. There was reservations that were scuttled in JNU. Mandal Commission recommendations were being scuttled in JNU. And now this year there is physical assault on the activists of JNU, particularly activists belonging to left-wing organizations. There's a massive personal campaign going against several of us. हमारे साथ सनी धीमान हैं जो 2016 में इन्होंने NSUI की तरफ से जो है प्रेसिडेंट के लिए कैंडिडेट थे ये. इन्होंने पूरा जो कुछ भी कल यहाँ पे हुआ है इन्होंने अपनी आंखों से देखा है. कुछ लोगों को बचाया है जो बहुत लिंचिंग होते होते बच गए. ये पूरी बात खुद बताएंगे आप. सनी, कैसे शुरू हुआ, क्या टाइमिंग थी और क्या क्या देखा आपने? कल इलेक्शंस का लास्ट ओवर हो चुका था. सभी स्टूडेंट्स, सभी जो भी लोग हैं अलग अलग पार्टी के अपना पार्टी कर रहे होंगे कहीं, मैं भी उसी में शामिल था. मैं करीबन एक दो बजे के आसपास रूम पर आता हूँ सोने के लिए. ऑलमोस्ट रात में सोने के लिए बैठता हूँ, लेट जाता हूँ और 10-15 मिनट बाद सडनली शोर शुरू हो जाता है. मुझे लगा छोटा मोटा शोर होगा, कोई लड़ रहा होगा, होता है. लेकिन वो 10-15 मिनट तक कंटिन्यू रहा. फिर मैंने बाहर बालकनी, मेरा यहीं कोने पर रूम है, वहाँ बालकनी से देखा तो बाहर सौरभ शर्मा यहाँ से दौड़ कर आता झेलम से, उधर ABVP और अदिति चटर्जी जो आयशा की है वो वहाँ पर रो रही थी. तो फिर मैंने उसको फ़ोन किया, क्या हुआ अदिति? उसने बोला कि भैया यहाँ पर एक कॉमरेड पवन को मार रहे हैं, प्लीज़ जल्दी आइए. फिर मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ ही गेट पर पीछे यहीं पर ही एक अभिनव सिन्हा, एक आयशा का पुराना कैडर है और अभी JNU का स्टूडेंट नहीं है, तो उसको यहाँ पर घेरा हुआ था 7-8 लोगों ने और उसको सब ABVP के लोग थे और उसे घेरा हुआ था. बोले इसको यही मारना है, इसने इसका सिर फाड़ा है. तो किस तरह, बिकॉज हम झेलम के हैं, सौरभ से मेरी ठीक ठाक बातचीत है, तो मैं कोशिश करा इंटरवीन करने की कि भाई तुम पुलिस बुलाओ, इसने मारा है, इसने किसी का सिर फाड़ा है, तुम किसी पे हाथ नहीं उठा सकते हो, खासकर इस हॉस्टल में तो नहीं उठा सकते हो. तो फिर किसी तरीके से, बिकॉज हम इस सेम ही हॉस्टल के हैं, सौरभ मैं और बाकी सब सीनियर यहाँ आ गए, तो यहाँ से हमने गेट खुलवा के उसे भगाया कि तू भाग यहाँ से. लेकिन उसके पीछे पीछे ABVP के लोग भागते हैं और झेलम लोन में ले जाकर उसे इतना मारते हैं कि बेहोश हो जाता है. फिर इतने वो बेहोश को भी मार रहे थे, फिर उसके बाद जाकर मैं उसको बचाता हूँ, जाकर वहाँ गार्ड वगैरह को लेकर जाता हूँ और वहीं पर उसको हम घेर लेते हैं ताकि कोई मारे ना. उसके बावजूद भी वो मारने को तैयार है. मैं उसे पकड़े हुए था, हम उसे गाड़ी में G4S की गाड़ी में डालते हैं, उसमें वो चढ़ने को तैयार है, लेकिन किस तरीके से उसकी जान बचाई हमने, तो हमने हॉस्पिटल भेज दिया. बाद में पता चला कि उसके शायद यहाँ पेट पर कुछ चोट लगी है, खून निकला था और वो बेहोश हो गया था. और उससे पहले भी शायद ABVP के एक दो स्टूडेंट का किसी के सर पे चोट लगी है और गीता कुमारी, अदिति बहुतों को थप्पड़ अपड़ मारे हैं चलते हुए गाड़ी में. उसका बालाजी यहीं पर था जो अभी JNUSU का नया प्रेसिडेंट बना है, वो यहीं पर था और वो इसको बचाने के लिए आया, लेकिन मैंने उसे साइड कर दिया कि तू अभी बीच में इंटरवीन मत कर, लेफ्ट राइट होगा. और थोड़ी देर बाद क्या होता है कि बालाजी को घेर लेते हैं, बालाजी पुलिस कॉल करता है, पुलिस वैन के अंदर गाड़ी को रुकवाते हैं, वैन के अंदर जाके बालाजी को थप्पड़ मारते हैं. मैंने पुलिस वाले को बोला कि लास्ट कल ही की बात है, शत्रुपा जब कंप्लेंट करके आ रही थी, कंप्लेंट करने के बाद उनकी मारपीट हुई है, अगर कुछ भी होता है यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट. इतने बोल ही रहा था, पता चला कि यही नेक्स्ट मोड पर ही उन्होंने
गाड़ी के अंदर घुस के उसको थप्पड़ पर मारने की कोशिश करी, और उसके बाद में फिर हम कैंपस में पूरा मोबिलाइज करने की कोशिश करी हमने, लेकिन पूरे कैंपस में पूरा एक गैंग घूम रहा था बाइक्स के ऊपर, कुछ राजस्थान के स्टूडेंट एबीवीपी के और यूपी के जो ये लोग हैं, ये मिलकर पूरे कैंपस को इन्होंने आतंक मचा दिया कि हम 15 लोगों को मारेंगे, वो एक किसी NSOI वाले को मारेंगे, लेफ्ट वाले को मारेंगे, 15 लोग बोल रहे थे कि उनको छोड़ेंगे नहीं। हमारे साथ यजेंद्र प्रताप सिंह हैं जो पिछले 5 साल से कैंपस में हैं। ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से जो है एसोसिएटेड नहीं है, एक इंडिपेंडेंट है, एक कॉमन स्टूडेंट है। यहाँ पर JNU में हमेशा से गवर्नमेंट के अगेंस्ट आवाज़ उठती रही है, चाहे कांग्रेस हो, कांग्रेस के समय में भी यहाँ पर यहाँ से आवाज़ उठती थी, संसद भवन तक जाती थी, UGC में धरना दिया जाता था, जो एजुकेशन में जो एक स्टूडेंट की मांग होती थी वो मांग के लिए बात की जाती थी, और सेम यही इस गवर्नमेंट के लिए भी वही किया जा रहा है। चूँकि ये गवर्नमेंट एजुकेशन को लेकर काफ़ी सख्त है, इनका रवैया ठीक नहीं है, इस वजह से JNU के लोग, यहाँ के न्यूट्रल लोग, यहाँ की पॉलिटिकल पार्टियाँ ये आवाज़ उठा रही हैं इस गवर्नमेंट के अगेंस्ट। तो ये गवर्नमेंट चाह रही है कि यहाँ से आवाज़ ना उठे और यहाँ के लोगों को दबाया जाए, जिससे कि आने वाले समय में इनके विपक्ष में कोई ना आ सके, इसलिए मुझे लगता है ये सब इस वजह से किया जा रहा है।